आप लोग कैसे हैं। मैं बहुत दिनों बाद वीडियो डाल रहा हूँ अपने यूट्यूब चैनल पर, क्योंकि मैं बहुत व्यस्त था और कहीं चला भी गया था, इसलिए वीडियो बनाने का टाइम नहीं मिल रहा था। इसलिए आज बनाए। चल रहे हैं आज अपने खेतों की तरफ, देखते हैं कि खेत कैसा है। रास्ते से देखिए, इस चक रोड से जा रहे हैं। अब देखते हैं खेतों में, उसके बाद बताते हैं। अपने खेत पहुंच चुके हैं। देखो पूरी बाली निकल आई है बाहर। देखो दिखा सकते हैं आपको। गेहूँ ठीक ठाक है। बहुत दिनों बाद आ रहे हैं और देख रहे हैं, क्योंकि देखो चलते जाओ, वो वहाँ तक है मेरा खेत, वो जहाँ तक दिख रहा है वहीं तक है। देखो ठीक ठाक है गेहूँ अपना, और आगे भी चल के दिखाते हैं, आप लोग देख सकते हैं। और आगे हैं खेत।